Hello friends, welcome to my channel Dr. Surinder's Health and Beauty Tips। दोस्तों, आज का वीडियो है वायरल फीवर। दोस्तों, यदि आपने अब तक इस चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए और बेल बटन को दबाइए, जिससे आपको हमारे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलेगी। दोस्तों, मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखें। आज मैं आपको वायरल फीवर क्या है, इसके लक्षण क्या हैं, इसके कारण क्या हैं तथा उपचार के लिए आयुर्वेदिक दवाइयाँ बताने जा रही हूँ। वायरस के संक्रमण से होने वाले बुखार को वायरल बुखार अर्थात वायरल फीवर कहते हैं। वायरल बुखार के वायरस गले में सुप्त अवस्था में निष्क्रिय रहते हैं। ठंडे वातावरण के संपर्क में आने से, फ्रिज का ठंडा पानी पीने से, कोल्ड ड्रिंक आदि पीने से वायरस सक्रिय हो जाते हैं, फिर ये शरीर को प्रभावित करते हैं। वायरल बुखार की जानकारी अर्थात डिटेल्स ऑफ वायरल फीवर। ये बीमारी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक बहुत आसानी से तथा बड़ी तेजी से पहुंचती है। वायरल फीवर के कीटाणु सांस द्वारा एक से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचते हैं। कीटाणु फैलने के बाद फ्लू 1-2 दिन में तथा कभी कभी कुछ घंटों में सक्रिय हो जाते हैं। वायरल बुखार के लक्षण: आंखें लाल होना। दूसरा, वायरल फीवर में ताप 103 डिग्री से भी ज़्यादा हो जाता है। तीसरा, खांसी तथा जुकाम होना। चौथा, जोड़ों में दर्द तथा सूजन। पांचवा, गले में दर्द होना। छठा, नाक से पानी बहना। सातवां, बदन दर्द होना, फुल बॉडी एक। आठवां, भूख न लगना। नौवां, सिर दर्द या सिर का फटना। 10वां, शरीर गर्म हो जाना। वायरल बुखार के कारण: वायरल बुखार शरीर के कमज़ोर इम्यून सिस्टम की वजह से होता है। यदि इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग है तो व्यक्ति बीमार जल्दी नहीं होता। अब मैं आपको वायरल फीवर के उपाय बताने जा रही हूँ। बुखार अगर 102 या 103 डिग्री तक है तब मरीज को माथे पर ठंडे पानी से या ताज़े पानी से नमक डालकर पट्टी करें। बार बार पट्टी बदलकर माथे पर रखते रहें, तब तक पट्टी करते रहें। पानी भी बार बार बदलते रहें जब तक फीवर 100 डिग्री से नीचे नहीं आ जाता। हो सके छोटे नैपकिन या छोटा तौलिया या छोटे तौलिए को पानी में भिगोकर पूरे शरीर को नैपकिन से पोंछते रहें। मरीज़ की बगलों को, जांघों को, जॉइंट्स, तलवों को टॉवल से पोंछना ना भूलें। ऐसा करने से बुखार 1 घंटे के भीतर 99 डिग्री या 100 डिग्री आ जाएगा। तीसरा, तुलसी का रस 1 चम्मच मरीज को दें। तुलसी का अग देने से फीवर कम हो जाता है। चौथा, 7 तुलसी की पत्तियां, 7 काली मिर्च, 7 बतासे या 10 ग्राम मिश्री 3 कप पानी में डालकर उबालें। जब पानी 1 कप रह जाए तो गरम गरम पानी पी लें तथा 30 मिनट तक बदन ढककर सो जाएं। इससे फीवर नीचे आ जाएगा। ये दवाई वायरल फीवर के लिए रामबाण है। पांचवा, आधा टीस्पून अजवाइन, 1 बड़ी चम्मच सौंठ या अदरक का टुकड़ा, 1 बड़ी इलायची, 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा, 7 दाने काली मिर्च के का काढ़ा बनाकर गरम गरम पी लीजिए। फिर पूरा बदन ढककर सो जाइए। इससे मरीज को काफ़ी आराम मिलता है। छठा, आधुनिक खोज से इस बात की पुष्टि हुई है कि प्याज में ऐसे तत्वों की उपस्थिति है जो वायरल बुखार के कीटाणुओं को नष्ट करने की शक्ति रखते हैं।
यदि आप अपने कमरे में प्याज काट कर रख दें तो आप वायरल प्रकोप से अवश्य बच सकते हैं, चाहे उस कमरे में वायरल रोग से पीड़ित कितने भी लोग मिलने आवें। कच्चे प्याज का सेवन न केवल वायरल बुखार बल्कि हैजा, मलेरिया, लू आदि से बचने के लिए भी उपयोगी सिद्ध हुआ है। 7वां, 4-5 तुलसी की पत्तियां लेकर पानी से धोकर आधा से 1 ग्राम दालचीनी सहित चाय में डालकर गरम गरम दिन में 3 बार ली जाए तो मौसमी वायरल फीवर से बचा जा सकता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। यदि आप किसी भी मेडिसिन या प्रोडक्ट या बीमारी का रामबाण इलाज जानना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। आपको उसकी वीडियो ज़रूर मिलेगी। यदि आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए तथा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। दोस्तों, यदि आप डॉक्टर सुरेंद्र हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स के फैमिली मेंबर बनना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जो पूरी तरह मुफ्त है। थैंक यू। लिव हेल्दी एंड बी स्ट्रॉन्ग।